नमस्कार फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल एक्सप्लोर होम्योपैथी विद डॉक्टर राजेश वंस अगेन। दोस्तों आज आए हैं आपके सामने एक न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। दोस्तों आज का जो विषय हमारा है वो बहुत ही कॉमन विषय है, क्योंकि जिसके बारे में आज हम बात करेंगे दोस्तों वो एक ऐसी बीमारी है कि जो सीजन चेंज होने पे सभी को अटैक करती है, और एक मामूली सी बीमारी जिसको हम खांसी जुकाम कहते हैं जो कि सभी लोगों को अफेक्ट करती है, उसकी बेहतरीन होम्योपैथिक दवाइयां आज हम आपसे शेयर करेंगे और कोशिश करेंगे कि ये दवाइयां आप अपने साथ रख सकें कि जब भी कोई सीजन चेंज हो या अगर पेशेंट जुकाम से सफर कर रहा है, खांसी से सफर कर रहा है, तो ये मेडिसिन के उपयोग से आप जल्दी से जल्दी ठीक हो सके। दोस्तों मेरे जिन भी फ्रेंड्स ने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम आपके लिए लेके आएंगे, और जो लोग वीडियो पे नए हैं बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि जैसी कोई न्यू वीडियो आती है आप तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच सके। चलिए दोस्तों बात करते हैं। आज का जो टॉपिक है दोस्तों वो है टॉप 5 कोल्ड रेमेडीज। जी हाँ दोस्तों, जुकाम के लिए होम्योपैथी में बेहतरीन 5 दवाइयां, और खासकर वो जब सीजन चेंज होता है। जी हाँ दोस्तों, जब हम बरसातों से गर्मियों से सर्दियों की तरफ जाते हैं तो जो सीजन चेंज होता है उसके दौरान हमें किन दवाइयों का उपयोग करना चाहिए, या ये दवाइयां दोस्तों इतनी उपयोगी हैं कि इन दवाइयों को अगर आप घर में भी रखते हैं तो कई बीमारियों से आप बच सकते हैं, और आपके बच्चे जो कि सीजन चेंज पे हर बार कफ एंड कोल्ड से सफर करते हैं उनके अंदर आप इम्यूनिटी भी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो बात करते हैं दोस्तों हमारी पहली मेडिसिन जो है, जब भी दोस्तों मौसम गर्म होता है, दिन गर्म है और रात ठंडियां हैं, यानी कि हल्की हल्की सर्दी शुरू हो चुकी है, और इस केस में अगर पेशेंट को कोल्ड कैच करता है दोस्तों तो सबसे इंपॉर्टेंट मेडिसिन है वो है एकोनाइटम नेपिलस। जी हाँ दोस्तों, एकोनाइट एक ऐसी मेडिसिन है जो हर प्रकार के कोल्ड में काम करती है, लेकिन इस मेडिसिन को देने का जो तरीका है वो ये है कि इस मेडिसिन को आपने हमेशा शुरुआत में देना है। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही कोल्ड बिगिन करता है, स्टार्ट होता है, तो आपने इस मेडिसिन को दे देना है, जिससे क्या होगा, वो जो कोल्ड होता है उसकी जो तीव्रता होती है या जो उसका नुकसान बॉडी पे होना होता है वो उतना नहीं होता, और पेशेंट इजीली विदाउट कोल्ड को दबाए हुए ये मेडिसिन पेशेंट का जो है टाइम निकाल देती है और पेशेंट बहुत जल्दी रिकवर हो जाता है। और सेकेंडरी जो इफेक्ट्स होते हैं दोस्तों कोल्ड के, जैसे कि चेस्ट में कंजेशन होना, साइनोसाइटिस हो जाना, कानों के अंदर इंफेक्शन चले जाना, ये सारी चीजें जो है दोस्तों एकोनाइट की मदद से बच जाती है। तो दोस्तों एकोनाइट जो है वो ज्यादातर उन कोल्ड में काम करती है जिनके अंदर आपको इन्फ्लेमेशन मिलती है। जी हाँ दोस्तों, अभी तक डिस्चार्ज शुरू नहीं हुआ है और हल्का हल्का गला कैच हो गया है, पेशेंट को ऐसा फील हो रहा है कि उसको फीवर होगा, उसकी बॉडी में हीट महसूस हो रही है, तो इमीडिएटली अगर आप एकोनाइट का यूज करते हैं तो पेशेंट का जो कफ एंड कोल्ड है वो बहुत जल्दी ठीक होगा। दोस्तों एकोनाइट नेपिलस को देने का तरीका वो ये है कि आपने 5 बूंदे पेशेंट को एवरी 2 आवर्स देनी है स्टार्टिंग के अंदर, और जब पेशेंट रिकवर होना शुरू हो जाता है तो 5 बूंदे एकोनाइट की सुबह, दोपहर और शाम आपने देनी है। ये दवाई दोस्तों आप 1 चम्मच पानी के अंदर डाल के दे सकते हैं, या फिर अगर पेशेंट कंफर्टेबल है तो डायरेक्टली ऑन अ टंग भी आप उसके 5 ड्रॉप्स डाल सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों हमारी जो दूसरी मेडिसिन है कफ एंड कोल्ड के लिए, वो है दोस्तों पल्सेटिला नाइग्रिकेंस। जी हाँ दोस्तों, पल्सेटिला बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है दोस्तों उन सभी पेशेंट्स के अंदर जिनके अंदर कोल्ड अब अपनी फर्स्ट स्टेज से निकल के सेकंड स्टेज में आ गया है, जिसके अंदर उसमें साइनसेस इन्वॉल्व हो चुके हैं दोस्तों, कानों के अंदर रेशा पड़ रहा है, गले के अंदर रेशा गिर रहा है बैक साइड पे, और पेशेंट बहुत डिस्कम्फर्ट फील कर रहा है। इसके साथ में पेशेंट के गले के अंदर दोस्तों ड्राइनेस महसूस हो रही है, पेशेंट को ऐसा लगता है कि उसको पानी की प्यास महसूस नहीं हो रही है, उसकी नोज बार बार ब्लॉक हो रही है और उसको ऐसा लगता है कि उसको ताजी हवा में जाना है, वहां जाके उसको सांस आएगा, ब्रीदिंग आएगी, तो दोस्तों पल्सेटिला इंडिकेट हो जाती है। पल्सेटिला नाइग्रिकेंस दोस्तों बेहतरीन दवाइयां बन जाती है दोस्तों उन पेशेंट्स में जिनके अंदर कान के अंदर रेशा गिरता है। आपने बहुत सुना होगा दोस्तों के पेशेंट्स कहते हैं कि हमारे अंदर नजला हो जाता है, नजला फिर कान के अंदर गिरता है जिससे कान ब्लॉक हो जाते हैं और पूरा जो गला होता है दोस्तों छिल जाता है। ऐसे पेशेंट्स जो होते हैं दोस्तों पल्सेटिला नाइग्रिकेंस की मदद से दोस्तों कानों के अंदर इन्फेक्शन जो है उसको हील कर पाते हैं, और जो गले के अंदर वो इन्फेक्शन कान से स्प्रेड होता है या गले से कान में स्प्रेड होता है, इस प्रोग्रेशन को भी रोक के बहुत जल्दी रिकवर हो जाते हैं। अगर पेशेंट के अंदर ग्रीन सा डिस्चार्ज आ रहा है, थिक डिस्चार्ज आ रहा है, और व्हाइट डिस्चार्ज आ रहा है, थिक आ रहा है, और हरा डिस्चार्ज है, यानी इस तरह के अलग अलग कलर के थिक डिस्चार्ज नोज में जमे हुए हैं, गले में जमा हुआ है, नोज ब्लॉक कर रहा है दोस्तों, तो पल्सेटिला उस डिस्चार्ज को ओपन कर देगा। जो ये ब्लॉकेज हो रही है उसको ओपन करेगा, और जो थिकनेस है म्यूकस की दोस्तों उसको डाइल्यूट करके उसको पानी के रूप में बाहर निकाल के जल्दी से उसको कट शॉर्ट कर देगा। तो पल्सेटिला बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन बन जाती है दोस्तों। लेने का तरीका दोस्तों पल्सेटिला का सेम 5 ड्रॉप्स
एवरी 2 आवर्स इन एक्यूट केसेस और 5 ड्रॉप्स सुबह दोपहर शाम इन क्रॉनिक केसेस आपने देना है। नेक्स्ट जो मेडिसिन आती है दोस्तों वो आती है हमारी सल्फर। जी हाँ दोस्तों, सल्फर 200 जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन है दोस्तों कोल्ड के लिए। एकोनाइट और पल्सटिला यूज करने के बाद जब पेशेंट रिकवरी स्टेज पे जाता है और आप चाहते हैं कि पेशेंट को पोस्ट जो कोराइजा या पोस्ट जुखाम जो कॉम्प्लिकेशंस होती हैं वो ना हो, उसके चेस्ट के अंदर इंफेक्शन ना स्प्रेड हो, तो आप सल्फर की जो दोस्तों 200 पोटेंसी है उसको देके उस कोल्ड को एंड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जो वायरल है, जो वायरस आया है बॉडी के अंदर, वो सल्फर 200 की सिंगल डोज से दोस्तों एंड हो जाएगा और पेशेंट रिकवरी की ओर चल पड़ेगा। और जो ये सिम्टम्स दोस्तों, जो उसका चेस्ट कंजेशन होनी थी या ये सब सारी चीजें होनी थी, वो उसकी सारी की सारी इरेडिकेट हो जाती है। तो सल्फर दोस्तों एकोनाइट और पल्सटिला के बाद देनी है, आपने याद रखिए। और सल्फर 200 जो है दोस्तों 5 बूंदे एवरी 2 आवर्स इन केस ऑफ एक्यूट एंड सल्फर 200 सुबह दोपहर शाम इन केस ऑफ अ क्रॉनिक केस। तो ये आपने ऐसे इस्तेमाल करनी है। पानी के साथ ले सकते हैं दोस्तों, 1 चम्मच पानी के अंदर डाल के। अगर पेशेंट कंफर्टेबल है तो टंग पर भी उसके आप दे सकते हैं। जो चौथी मेडिसिन है दोस्तों वो आती है हमारी जस्टिशिया क्यू। जी हाँ दोस्तों, जस्टिशिया क्यू में, या बेटर रहेगा जस्टिशिया 30 में। जी हाँ दोस्तों, जस्टिशिया 30 एक बहुत बेहतरीन मेडिसिन है उन पेशेंट्स के अंदर दोस्तों जिनके अंदर कोल्ड की कॉम्प्लिकेशन आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, उनको चेस्ट में कोल्ड चला गया है और उनकी चेस्ट कंजेशन में आ गई है, उनको ब्रीदिंग में डिफिकल्टी हो रही है, खांसी बहुत ज्यादा आ रही है, गला बिल्कुल ड्राई हो चुका है, गले के अंदर छिला हुआ महसूस हो रहा है, साइनसेस इन्वॉल्व हो चुके हैं दोस्तों, और ब्रीदिंग में भी प्रॉब्लम आ रही है पेशेंट को। तो दोस्तों जस्टिशिया 30 बहुत ही बेहतरीन दवाई है। जी हाँ दोस्तों, जो कॉम्प्लिकेशन आती है कोल्ड की उसको बहुत जल्दी जस्टिशिया 30 जो है रिकवर करती है। तो जो डोज है दोस्तों वो वही रहेगी आपकी 5 ड्रॉप्स एवरी 2 आवर्स इन केस ऑफ एक्यूट एंड 5 ड्रॉप्स एवरी 6 आवर्स, यानी कि दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम जब पेशेंट रिकवरी की ओर चल पड़ता है। तो जस्टिशिया आपने जरूर रखनी है दोस्तों, और इसका बहुत ही बेहतरीन इफेक्ट बॉडी पे हमें कोल्ड में देखने के लिए मिलता है। दोस्तों जो लास्ट मेडिसिन है हमारी दोस्तों वो है MIR। जी हाँ दोस्तों, MIR जो है वो मर्क्यूरियस आयोडम रुब्रम 3X, ये एक बायोकेमिक रेमेडी है दोस्तों, और ये बेहतरीन दवाई है दोस्तों उन सभी पेशेंट्स के अंदर जो खासकर बच्चे हैं। जी हाँ दोस्तों, बच्चों के अंदर जिनके अंदर साइनसेस इन्वॉल्व हो जाते हैं, एडिनॉइड्स इन्वॉल्व हो जाते हैं, नोज ब्लॉक हो जाता है, उनको ब्रीदिंग नहीं आती है, ऐसा लगता है कि उनको लिप्स भी ड्राई हो रहे हैं, लिप्स क्रैक हो रहे हैं दोस्तों, पानी की प्यास नहीं लग रही है, कंजेशन अंदर हो चुका है चेस्ट के अंदर, साइनस के अंदर, तो मर्क आयोडम रुब्रम जो है दोस्तों MIR 3X में 4 टैबलेट्स एवरी 2 आवर्स देने से दोस्तों पेशेंट को रिलीव महसूस होगा। और जब पेशेंट रिकवर होता है तो आप 4 गोलियां दिन में 3 बार देके इस कोर्स को एंड कर सकते हैं। तो ये मेडिसिन थी दोस्तों 5 जो कि बहुत टॉप है कोल्ड के लिए। ये मेरा एक पर्सनल एक्सपीरियंस है दोस्तों, हर एक डॉक्टर का अपना एक्सपीरियंस होता है दवाइयों के साथ, तो हो सकता है दवाइयां वेरी करें, बट ये मेडिसिन दोस्तों मुझे हमेशा मदद करती है कफ एंड कोल्ड के केसेस को ठीक करने में, और खासकर जब हम ठंडे वेदर की तरफ चल रहे होते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी मेडिसिन है दोस्तों, लेकिन ये 5 जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। इन मेडिसिन को आप अपने घर में रख सकते हो और डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंगली आप इनको यूज कर सकते हो। और दोस्तों मैं एक आपसे जरूर बात निवेदन करना चाहूंगा कि जब भी आप कोई मेडिसिन शुरू करते हैं, अगर आपके पास कोई होम्योपैथिक डॉक्टर है तो आप वहां जाके विजिट कीजिए, उसको अपना केस दीजिए और उसके अकॉर्डिंगली मेडिसिन शुरू कीजिए। अगर वो आप नहीं कर पाते तो ही आप इन मेडिसिन को सेल्फ यूज करें। और अगर आपके पास कोई डॉक्टर कांटेक्ट में है तो आप उससे पूछिए उसको, और कोई मेडिसिन भी अगर आप खा रहे हैं दोस्तों तो वो आप उनसे डिस्कस कीजिए, उसके अकॉर्डिंगली आप इन मेडिसिन को शुरू कीजिए, क्योंकि कई बार ड्रग और ड्रग का आपस में इंटरेक्शन भी होता है। तो दोस्तों ये थी कुछ बातें हमारी कफ एंड कोल्ड के ऊपर जो कि हम सर्दियों में फेस करते हैं। तो ये 5 मेडिसिन आप इस्तेमाल करके उसको ठीक कर सकते हैं। आई होप दोस्तों आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और आपके कुछ काम का होगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम लोगों को दोस्तों शेयर कीजिएगा। और दोस्तों अगर आप कुछ भी क्वेश्चन हमसे पूछना चाहते हैं, आपके मन में कोई भी डाउट होता है दोस्तों, तो वो आपसे कमेंट बॉक्स में दोस्तों हमसे लिख के आप पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई इंफॉर्मेशन के साथ। टिल देन हंसते रहिए, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। थैंक्स फॉर योर टाइम।